थोड़ा सा पास में करो, एक आवाज़ आ रही है, टन ऐसा करके लो। ये टाइमिंग चैन डालनी ज़रूरी है। तीसरा, इसके जो इंजेक्टर होते हैं फ्यूल इंजेक्टर। अब खुल चुका हमारा टाइमिंग। अब टाइमिंग में हमने देखा चैन तो बेकार है ही है, चैन कमज़ोर है पूरी। दूसरा साउंड आ रहा था जिसके लिए खोली गई है। सर्विस सेंटर बताता है कि नू जी हमने चेंज कर दिया, कस्टमर कहता है कि नू जी मैंने चेंज कराया है मगर बेकार है, ये फर्स्ट टाइम खुली है। क्योंकि जितना स्पेस इसके अंदर आ रहा है उतना नहीं होना चाहिए, हमें चाहिए स्पेस मैक्सिमम इतना हम डालते हैं तो चैन बिल्कुल फ्री हो जाती है मेरी। तो कुल मिला के ले भाई, टेंशनर निकल गया भैया। क्या है ये? टेंशनर। और चैन देखिए नहीं उतरेगी, जो प्रॉपर चैन होगी वो ऐसे उतरेगी भी नहीं, इतनी आसानी से चैन उतर गई। गाइड लगे हुए ये चैन उतरेगी नहीं अगर जो अब होगी तो उसके लिए हमें गाइड खोलनी पड़ती है। गाइड ठीक है इसके? हाँ गाइड ठीक है। स्पेस बिल्कुल ख़त्म हो चुका था ये वाला, पहले हमारी ये 2 उंगली कैडी जा रही थी और अब 2 उंगली बड़ी वाली मस्त जा रही है। स्पेस अच्छा आ गया और हम करते हैं टेंशनर को टाइट। और हमारा लास्ट रह गया चैन गाइड को टाइट करना। गाड़ी हो चुकी है तैयार, गाड़ी देखो कंप्लीट हो चुकी है फिटिंग। सेल्फ मारो जी, बहुत प्यारा साउंड। एसी ऑफ करो, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। कुल मिला के मज़ा आ गया। क्या है 2 की हमारी गाड़ी में, एक तो साउंड था अबनॉर्मल नॉइज़, वो आप देख सकते हैं। इधर आइए, इधर साउंड बिल्कुल नॉर्मल हो चुका है। प्लस बहुत बढ़िया, आओ जी आओ।